अच्छा लगता है यार जब कोई शख्स किसी की गलती को देखकर समझ जाए। जैसे उदाहरण में आप लोगों को तो पता ही होगा कि एक हमारे भाई निशु देसवाल थे जो हमारे बीच नहीं है क्योंकि उनका एक्सीडेंट उन्हीं की सौरात से हो गया और वह भी इस एक नट की वजह से। तो इन्हीं के एक भाई है रोहित भाई जो इन सभी चीजों को लेकर सतर्क हो चुके हैं और कितना सतर्क हो चुके हैं आपको ये वीडियो देखकर अंदाजा लग जाएगा। इसके नट ये जो है वो लोकल से लग रहे थे, बर्बादी ले रहे थे। तो भाई नटों ने माता पाला भी बहुत बड़ा धोखा दे चुके हैं, तो हम भाई ये गलती नहीं करना चाहते। तो मैंने काम कर दिया अपनी तरफ से, क्योंकि यार जब हमें एक चीज का पता है यहाँ पे ये चीज गलत है और